Good morning, dear friends. Once again, welcome for the physics lecture. Just right now, we have completed our first topic, that is electric charges and fields. And now we will be going towards our second topic, that's our electrostatic potential and capacitance. So actually, this unit is concerned. It will be dealing with charge at rest, of course, electrostatics. So statics means steady, that you are knowing. The charge which is at rest, we are studying the different things. Electric field, we have already studied. Coulomb's force of attraction, that also we have already studied. As the practice is concerned, in between also, I will clamp together these two topics, and once the practice is concerned, we will practice for again for Gauss theorem also. For right now, we will continue with our stuff, because that is also important to go with the momentum for the syllabus also. So second topic, that is electrostatic potential and capacitance. So in this topic, we will study some important things, which are just as follows. What are those important things that we will see? First of all, potential. We will go for potential and potential energy. So in gravitation also, we have studied the same concept. In gravitation also, the same concept has been taught. Now only the thing is that we have to be concerned with both type of charges, plus and minus. So you are knowing that whenever my source charge is plus, there are the electric field lines which are coming radially outward. So this thing you have to always keep in mind. So what it means for a positive charge, positive source charge, what will be there for positive source charge? Field lines will be radially outward. So of course, if you try to get the electric field in the region of this charge, then you will find the electric field will be like this. Everywhere the field lines will be going like this, no? So here you will get electric field like this. Now suppose along any line, suppose if you wish to take any another charge, then what will happen? That we will see. I will show you both of them. This way I will show you for negative charge. If it is a negative charge, then field lines will be going in. So negative source charge, this one I have explained you in the last topic also. So here field lines will be radially inward. So suppose for simple single charge, suppose here the electric field will be like this, hai na? So in various cases, how we are taking the direction of electric field and all, that is some sort of important thing. Whenever we are having a positive charge, we are taking the field lines to be going radially outward, and for negative charge, we are taking field lines to be going radially inward. So what is the importance of that? The importance is, you have to take a test charge, that is of course unit positive charge. So this is my source charge.
सो ये कंसेप्ट पूरा इंपॉर्टेंट है, बाद में प्रॉब्लम्स के लिए वगैरह आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगा, बट दिस वन इज वेरी इंपॉर्टेंट, हाउ टू डील विद दैट. सो सपोज इफ आई टेक अ यूनिट पॉजिटिव चार्ज, टेस्ट चार्ज, सपोज हियर एंड हियर, एंड नाउ आई हैव टू मूव इट टूवर्ड्स माई चार्ज. ओके, टेक अ टेस्ट चार्ज. ओके, फर्स्ट टेक अ टेस्ट चार्ज, ट्राई टू मूव इट टूवर्ड्स सोर्स चार्ज. सो नाउ दिस विल बी जस्ट लाइक अ चार्ज मूविंग इन द इलेक्ट्रिक फील्ड. सो सपोज इफ दिस इज अ फील्ड लाइन, इफ इट इज अ इलेक्ट्रिक फील्ड ई, सो आई विल कंसिडर हियर इज द प्लस चार्ज, हियर इज अ माइनस चार्ज, एंड व्हाट आई विल डील विथ, आई विल टेक सपोज अ यूनिट पॉजिटिव चार्ज, एंड इफ आई विल ट्राई टू मूव इट लाइक दैट, एंड इफ आई विल ट्राई टू मूव इट लाइक दैट, इन बोथ केसेस वॉट विल हैपन, द सेम थिंग विल बी हियर. So what will happen in first case, this is the first case, in first case what will happen, if I will try to move it here, this is a positive charge, so in the first case it will be come across repulsion, and in second case if I am moving away, means if I am moving towards negative charge, matlab first case aapka ye hoga towards positive charge chala gaya, सेकेंड केस में उसको ही टूवर्ड्स निगेटिव चार्ज हमने चला लिया, मतलब एक पॉजिटिव चार्ज के इलेक्ट्रिक फील्ड में, एक निगेटिव चार्ज के इलेक्ट्रिक फील्ड में, तो दोनों भी केस में क्या हो जाएगा, दैट वी विल गो फॉर अंडरस्टैंडिंग. देन व्हाट विल हैपन से इन सेकेंड केस, ऑफ कोर्स इट विल हैव अट्रैक्शन, सो आइदर इट विल हैव सपोज इसको बोलते हैं क्यू, आई विल कॉल दिस टू बी क्यू, सपोज दिस ऑल्सो क्यू, ओके, और ये यूनिट है तो ये वन बन जाएगा, तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और रिपल्शन कैसे बन जाएगा, तो एफ मिलेगा आपको के क्यू अपॉन आर स्क्वेयर, के क्यू अपॉन आर स्क्वेयर, आइदर रिपल्शन आइदर अट्रैक्शन, ये उसके ऊपर जो फोर्स लग रहा है वो मैंने लिख दिया, द फोर्स विच एक्ट्स ऑन द टेस्ट चार्ज, फोर्स एक्टिंग ऑन टेस्ट चार्ज. सो किसी भी चीज पे अगर ऑलरेडी फोर्स लग रहा है तो उसका अगेंस्ट उसको डिस्प्लेस करना पड़ेगा, क्योंकि यहां पे रिपल्सिव फोर्स ऐसे जाएगा, रिपल्सिव फोर्स ऐसे जाएगा, यहां पे अट्रैक्टिव फोर्स ऐसे जाएगा, तो आप बोलोगे इधर तो ठीक है सर, उल्टी डायरेक्शन में फोर्स है, तो यहां पे क्या हो जाएगा, दोनों भी केस में आई हैव टू कंसीडर एक चार्ज को लेके, वन चार्ज आई हैव टू टेक, एंड वेरी स्लोली, इट मींस दैट विदाउट एनी एक्सेलरेशन, उसकी वेलोसिटी में ज्यादा चेंज नहीं करने का, खाली उसको इधर से लेके स्लोली उसको इस फील्ड में इस चार्ज की तरफ लेके जाना है विदाउट एक्सेलरेटिंग, समझ गए, तो दोनों भी केस में उसके ऊपर फोर्स लगने वाला है, इधर क्या हो जाएगा, वो उसको पुश कर देगा, उस पुश के अगेंस्ट आपको फोर्स देके उसको आगे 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 डिस्प्लेस करते जाने का, और इस केस में वो ऑलरेडी उसको पुल करेगा, लेकिन उसको भी रोकना है अपन को, जो ऑलरेडी उसको फोर्स की वजह से पुल मिल रहा है, इस इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से उसको स्टॉप करना है, वी हैव टू स्टॉप दैट फोर्स, मींस अगेंस्ट दैट फोर्स वी हैव टू अप्लाई फोर्स, और वंस दैट इज नलिफाइड स्लोली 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 उसको ऊपर लेके जाना है, तो जैसे जैसे ऊपर मतलब उसके नजदीक, जैसे जैसे उसके नजदीक जाता जाएगा, तो आपको भी मालूम है बेटा क्या है, इट इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर स्क्वायर, तो जैसे जैसे डिस्टेंस कम होते जाएगा ये फोर्स बढ़ता जाएगा, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, यहाँ पे रिपल्शन का फोर्स बढ़ता जाएगा, तो यहाँ पे अट्रैक्शन का फोर्स बढ़ता जाएगा, सो इफ दैट फोर्स इज गोइंग टू बी इंक्रीजिंग, देन we have to also apply some more force to come out that, getting my point, so ye process mein kya ho jayega, humne force diya
अगेंस्ट द इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स. कौन सा फोर्स हमने अप्लाई किया वो अप्लाइड फोर्स बन जाएगा. वो कितना हो जाएगा, ऑफ कोर्स उसको धीरे धीरे डिस्प्लेस करना है, तो जितना फोर्स उसको मिल रहा है, जैसे इसके ऊपर ग्रेविटी है, ग्रेविटेशनल फोर्स है, तो इसको अगर मेरे को ये निकाल दिया, मैंने इसको रखना है, तो मतलब अगेंस्ट द ग्रेविटी द सेम फोर्स आई हैव टू अप्लाई इन द अपोजिट डायरेक्शन, देन ओनली आई विल बी एबल टू लिफ्ट दिस. सेम कंसेप्ट, खाली ये अट्रैक्शन का है, यहाँ पे दोनों भी है, रिपल्शन अट्रैक्शन दोनों भी है, बराबर. तो अभी क्या हो जाएगा, आई हैव टू डू द वर्क. सो दिस ऑल थिंग्स वी विल स्टडी इन द इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल. सो आई विल सजेस्ट यू टू टेक द स्क्रीन शॉट इफ यू वॉन्ट एंड यू मे नोट डाउन. इसका बेसिक क्या, ये बेसिक एज सच आपको यूजफुल होगा, कहीं पर लिखने के लिए नहीं, लेकिन आपके बेसिक्स में इसका यूज होगा, आपका नॉलेज बढ़ जाएगा. सो आई सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन, वी विल गो फर्दर. तो अभी हमने सीख लिया कि कैसे उसके ऊपर वर्क करना पड़ता है. तो अभी हम इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल जो लिखेंगे उसका डेफिनेशन ऑलरेडी आई हैव गिवन टू यू. इन ग्रेविटी ऑल्सो आई हैव एक्सप्लेन यू ग्रेविटेशनल पोटेंशियल. सो किसी भी टाइप का अगर पोटेंशियल निकालना है, इफ यू वॉन्ट टू कैलकुलेट द फाइंड आउट द पोटेंशियल, देन इफ इट इज इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल, ऑफकोर्स इट इज वर्क डन पर यूनिट चार्ज. तो पहले उसका डेफिनेशन कर लेते, बाद में उसको डिराइव करेंगे, कैसे आएगा क्या हो जाएगा. आर गेटिंग माय पॉइंट? ठीक. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल ट्राई टू गेट द डेफिनेशन. सो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल, ओके, तो इसके लिए सिंबल है वी. इसका डेफिनेशन कैसे बनेगा, वर्क डन पर यूनिट चार्ज. तो इतना ही क्यों दिया आपको, ठीक से ध्यान में रखने के लिए, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, W अपॉन क्यू, वेर क्यू इज माई टेस्ट चार्ज. तो सपोज मैंने एक सोर्स चार्ज लिया एंड अलोंग द लाइन ऑफ दिस, सपोज इफ आई हैव टू मूव अ टेस्ट चार्ज, देन हाउ मच वर्क आई हैव टू डू. ओके, सो वर्क डन, तो ये एक्चुअल डेफिनेशन कैसे होगा, वर्क डन टू मूव अ टेस्ट चार्ज टूवर्ड्स अ गिवन सोर्स चार्ज इन इट्स इलेक्ट्रिक फील्ड. ऑफकोर्स इलेक्ट्रिक फील्ड तो होगा ही उसको, तो ये बन जाएगा मेरा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल. सो हाउ मच वर्क आई हैव टू डू टू मूव द चार्ज इन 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 द गिवन इलेक्ट्रिक फील्ड, दैट विल बी गिवन बाय द इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल. दिस थिंग यू हैव टू कीप इन माइंड. ओके, देन व्हाट विल बी इट्स एसआई यूनिट, ऑफकोर्स एसआई यूनिट विल बी वर्क डन इज जूल, सो एसआई यूनिट विल बी जूल पर कूलम, जूल पर कूलम, ऐसा यूनिट आ जाएगा आपका जूल पर कूलम. ओके, सीजीएस यूनिट का यहाँ पे ज्यादा कोई लेता नहीं, ऐसा यूनिट आ गया उसका जूल पर कूलम, एंड दिस हैज बिकम माय इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल. तो अभी पहले वर्क डन कैसे कैलकुलेट करते हैं ये हम सीख लेंगे, वी विल गो फॉर अंडरस्टैंडिंग दैट. देन द मेथड इज, सपोज फर्स्ट यू हैव टू डू, यू हैव टू टेक अ स्मॉल डिस्टेंस dr, you have to take a small distance dr and apply some force, so the small work done will be dw to move this charge, so that will be f dot dr, work done to move a given charge through a small distance dr, work done to move test charge through a small distance dr. बाद में क्या करेंगे, बाद में टोटल वर्क डन आएगा, इंटीग्रेशन ओके एफ डॉट डी आर, सॉरी इंटीग्रेशन
एफ डॉट डी आर, उसमें वैल्यू डाला, देन यू विल गेट द वर्क डन, उसको चार्ज से डिवाइड किया, यू विल गेट यूर पोटेंशियल. सो दिस इज द वे इन विच वी कैन कैलकुलेट द इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल. नाउ वी विल गो फॉर कैलकुलेटिंग फर्स्ट ऑफ ऑल वर्क डन टू मूव द चार्ज, एंड देन आफ्टर दैट वी विल गो फॉर कैलकुलेटिंग वैल्यू ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल. चलो, वर्क डन पर यूनिट चार्ज. ओके, सो पहले हम क्या करेंगे, सेम डायग्राम दोनों भी टाइप के आपको दिखाते हैं, अट्रैक्टिव एज वेल एज रिपल्सिव. सो सपोज देयर इज अ प्लस चार्ज, सोर्स चार्ज, एंड आई हैव टू मूव माय यूनिट पॉजिटिव चार्ज इन दिस वे. सो आई विल मूव इट फर्स्ट थ्रू डिस्टेंस डी आर. ओके, अप्लाइड फोर्स उसके ऊपर, ऑफकोर्स फोर्स भी इधर ही लगेगा, तो आप फोर्स इसका इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स इधर लगेगा, तो अप्लाइड फोर्स मेरे को उतना ही अपोजिट देना पड़ेगा. दूसरा केस, अगर निगेटिव चार्ज है देन द इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस विल बी लाइक दिस. तो एफ इलेक्ट्रिक उसके ऊपर ऐसा लगेगा क्योंकि ये पॉजिटिव है, फिर भी उसके अगेंस्ट मेरे को उसको अप्लाइड फोर्स देना पड़ेगा एफ. तो दोनों भी केस यहाँ पे रिपल्सन होगा और यहाँ पे अट्रैक्शन होगा. तो यहाँ पे रिपल्सिव और यहाँ पे अट्रैक्टिव, ऐसा लिख सकते हैं, लिखने का जरूरत नहीं है एक्चुअल में. सो आपको मालूम है, यू आर नोइंग दैट. ओके, नाउ विल गो फॉर दैट, हाउ टू डील विथ दैट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल राइट वर्क डन, जो मैंने अभी लिखा था, टू मूव फर्स्ट चार्ज थ्रू a small distance dr. So that will become dw is equal to f dot dr. So this is the first thing. So kitna work karna padega, dw is equal to small work done will be f dot dr. So ye ban gaya mera pehla. Iske baad kya ban jayega, total work done. इसके बाद हम निकालेंगे अभी टोटली कितना लगता है. तो सिंपल है, टोटल वर्क डन, तो टोटल वर्क डन में कुछ नहीं है. हाँ, टोटल वर्क डन मेरा W बन जाएगा इंटीग्रेशन F डॉट डी आर से फ्रॉम R1 वन टू आर टू. एक्चुअली R2 टू R1 लेना चाहिए क्योंकि इनिशियली डिस्टेंस ज़्यादा रहेगा, बराबर. R1 टू R2 लिया तो भी चलता है, ऐसा कुछ नहीं है. तो एक जो डिस्टेंस है पहले वाला हम R1 दे देंगे, वो ज्यादा होगा, R2 कम होगा क्योंकि हम वी आर गोइंग नियर टू दैट. सो ये क्या बन जाएगा बेटा, सो ये बन जाएगा मेरा इंटीग्रेशन R1 टू R2 F. F कितना लेना पड़ेगा, K Q अपना टेस्ट चार्ज है अपॉन आर स्क्वेयर इंटू डी आर. कितना बन गया, के क्यू अपॉन आर स्क्वेयर इंटू डी आर. तो अभी रिमेंबर, आपको रिमेंबर करना पड़ेगा, वन बाय एक्स वाई इज इक्वल टू वन बाय एक्स अगर है तो डी वाई बाई डी एक्स कितना बनता है, माइनस वन अपॉन एक्स स्क्वेयर. तो इसका उल्टा क्या बन जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ माइनस वन अपॉन एक्स स्क्वेयर डी एक्स, ये कितना बन जाएगा, वन बाय एक्स. नहीं तो इसको अगर हटा दिया तो इधर बन जाएगा माइनस वन बाय एक्स. ये आपको रिमेंबर करना पड़ेगा, चाहिए तो इसको नोट डाउन कर लो. तो द सेम थिंग हैपन हियर, सो आई कैन राइट W विल बी के क्यू इन टू ब्रैकेट आर वन टू आर टू डी आर अपॉन आर स्क्वेयर, आर वन टू आर टू डी आर अपॉन आर स्क्वेयर. ये क्या बन जाएगा, अभी सिंपल है, तो ये बन जाएगा W विल बी के क्यू, ओके, डी आर अपॉन आर स्क्वेयर माइनस वन अपॉन आर फ्रॉम आर वन टू आर टू. सो W कितना बन जाएगा, के क्यू अपॉन माइनस वन अपॉन आर टू माइनस माइनस प्लस वन अपॉन आर वन, बन गया. ओके, सो नाउ वर्क डन पर यूनिट चार्ज जो लिया है, हाँ,
वर्क डन पर यूनिट चार्ज। तो अभी इसका डेफिनेशन हम पोटेंशियल का ऐसे करते हैं, वर्क डन पर यूनिट चार्ज टू मूव अ टेस्ट चार्ज कहां से कहां, फ्रॉम इंफिनिटी टू गिवन पॉइंट, इंफिनिटी टू गिवन पॉइंट। तो अभी मेरा क्या हो जाएगा, आर वन बन जाएगा मेरा इंफिनिटी, ओके आर वन मेरा बन जाएगा इंफिनिटी, और सॉरी आर टू बन जाएगा, आर बन जाएगा, आर टू कितना बन जाएगा आर, करेक्ट आर टू बन जाएगा मेरा आर। तो ऑफ कोर्स मेरा वर्क डन निगेटिव आएगा, क्यों, बिकॉज आई एम डूइंग द वर्क अगेंस्ट द अप्लाइड फोर्स, बराबर सॉरी अगेंस्ट द इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, सो यहां पे निगेटिव बन जाएगा। तो मेरा वर्क डन कितना बन जाएगा, वर्क डन बन जाएगा W विल बी माइनस के क्यू अपॉन आर, क्योंकि यहां पे क्या बन जाएगा वो भी आपको दिखाते हैं, चलो मतलब माइनस वन अपॉन आर प्लस वन बाय इन्फिनिटी, वन बाय इन्फिनिटी बन जाएगा जीरो, तो मेरा W कितना बने माइनस के क्यू अपॉन आर। निगेटिव साइन इंडिकेट्स दैट क्या क्या दिखाता है, वर्क इज डन अगेंस्ट द इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स। और आपको ध्यान रखना है जैसे जैसे हम चार्ज के नजदीक आ जाएंगे, हाँ एज वी विल कम टूवर्ड्स द चार्ज ऑफ कोर्स व्हाट विल हैपन, द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और रिपल्शन ऑन द स्पेसिफिक टेस्ट चार्ज विल go on increasing because F is proportional to 1 by R square, that is it follows the inverse square law. So as we will come near and nearer to the source charge, it will apply more and more force and we have to do more and more work against that force. This thing you have to keep in mind. So I'll suggest you to write this down, then we'll go further. So ye ho gaya sign, it means that whether it is attractive, repulsive, depending on that. Now, as the definition is concerned, then by the definition, just now we have done that, work done to move the charge. So, by the definition, I know that my V is W upon Q. So, magnitude kitna aayega uska? So, W to mera hai K, sorry, ye Q hai na? Yahan pe bhi aapka Q dal sakte ho, haan? Haan. यहाँ पे भी Q डाल सकते हो, लेकिन मेरा Q कितना है, यूनिट पॉजिटिव चार्ज, सो मॉड Q बन जाएगा 1, तो ये KQ अपॉन R इंटू 1 बाय Q, लेकिन ये क्या बन जाएगा 1 बन जाएगा, तो लास्टली V कितना बन जाएगा KQ अपॉन R, सो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल ऑलवेज डिपेंड्स ऑन नंबर 1 द सोर्स चार्ज एंड नॉट द टेस्ट चार्ज, and it is inversely proportional to the distance between the source charge and test charge, that we have to write down, okay. So isko kaise likhenge hum, to W will become V will become electrostatic potential V, K matlab 1 by 4 pi epsilon naught Q upon R, okay. So number 1, it is directly proportional, kisse, it is directly proportional to the magnitude of source charge, magnitude of source charge, ye to ban gaya. Dusra, it is inversely proportional to the distance between test charge and source charge.
So this thing you have to always keep in mind. So what is actual the theory behind calculating this potential? Otherwise, by the definition of potential, it's very easy. There is no any critical calculation, anything, nothing. It's very simple. But what is the theory behind that? What is the actual idea behind that? That's very important, and that we are just learning here. So this is there. So now आपको एक पता चल गया होगा, f लिया तो f is inversely proportional to 1 by r square. E अगर लिया तो वो भी inversely proportional to 1 by r square. But अगर v लिया inversely proportional to r. Always remember. ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि अगर मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड लिया तो वो तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू आर स्क्वायर आएगा. इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लिया वो भी इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू आर स्क्वायर आएगा. लेकिन जो मेरा इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल आएगा दैट विल बी नॉट योर आर स्क्वायर बट इट विल बी प्रोपोर्शनल टू आर. तो ग्राफ भी इम्पोर्टेंट रहेगा. सो इम्पोर्टेंट ग्राफ मतलब आपको पहले तो F वर्सेस R, देन E वर्सेस R, एंड लास्टली V वर्सेस R. ये फॉर दिस थिंग यू हैव टू कीप इन माइंड हाउ दैट डिपेंड्स. ओके, सो दैट वाज ऑल अबाउट द इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल. ओके, नाउ इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी के लिए हम जाएंगे. ओके, सो यहाँ पे लिख देते, अभी इसको हटा देता हूँ मैं. ये आपने आई विल सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन आफ्टरवर्ड्स, दिस वन दैट आई गिव प्रायर. नाउ विल गो फॉर इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी. इसको यू बोलते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी. ओके, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी को कैसे करेंगे? वर्क डन इज ऑलवेज स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ पोटेंशियल एनर्जी. सो इट इज डिफाइंड एज द वर्क डन टू मूव अ यूनिट पॉजिटिव चार्ज इनटू ब्रैकेट टेस्ट चार्ज फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर पॉइंट. इट इज द वर्क डन टू मूव अ यूनिट पॉजिटिव चार्ज फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर पॉइंट. आप उसको उसके नजदीक भी लेके जा सकते हैं, दूर भी लेके जा सकते हैं. तो अभी वर्क डन आपने लिखा है तो ये तो डायरेक्टली आ जाएगा. तो यहाँ पे उसका ये इसमें फर्क क्या आएगा? तो यहाँ पे फर्क ऐसे आएगा, दिस इज माय सोर्स चार्ज Q से प्लस चार्ज और यहाँ पे मेरा टेस्ट चार्ज Q है. तो यहाँ पे जस्ट डेफिनेशन में चेंज क्या हो जाएगा, वहां पे हमने यूनिट का वन लिखा था तो मतलब वही आएगा, खाली ये ऐसे आएगा के क्यू क्यू अपॉन आर स्क्वायर. इन जनरल दो चार्ज दिया है, इन जनरल दो चार्ज दिया तो एक हम टेस्ट चार्ज जैसा पकड़ेंगे, सेकंड वी कैन टेक एज अ सोर्स चार्ज. सो इन जनरल दो के लिए हम लिख सकते हैं के क्यू वन क्यू टू, सॉरी आर स्क्वायर नहीं, आर अपॉन आर, और हम लिख सकते हैं यू इज इक्वल टू क्यू वन क्यू टू वन बाय फोर पाई एप्सिलॉन नॉट. ऐसा लिख देते हैं इसको, वन बाय फोर पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू वन क्यू टू अपॉन R. So this has become the formula for electrostatic potential energy. So I will suggest you to note this down, then we will move further. Okay. Ho gaya. Now we will move further. Now we will try to get electrostatic potential energy for two charges. Then we will go for electrostatic potential energy for three charges, and then we will go for electrostatic potential energy in general for a
combination of many charges. Okay, तो हम क्या करते हैं, एक शॉर्टकट में आपको बता देते हैं, क्योंकि that derivation is not there for your syllabus, means for deriving that. Okay, that's not a big task. So electrostatic potential energy, electrostatic potential energy for system of charges. Sorry. Okay, system of charges. अभी system of charge के लिए क्या है? Okay, so two point charge है. Okay, अगर आपके पास two point charge है, तो आपको ये दो के लिए, two charges के लिए, point मैं बोल रहा हूँ, two charges. System बनाया मैंने, पहले वाला बनाया two charges. तो यहाँ पे एक charge है, यहाँ पे एक charge है, Q1 और ये Q2. इसके बीच में distance है R. तो हम कैसे लिखेंगे, 1 बाय 4 पाई एप्सिलॉन नॉट Q1 Q2 अपॉन R, है ना. अभी थ्री चार्ज है, अगर थ्री चार्जेस, तो थ्री चार्जेस के लिए कैसे लिख सकते हैं, देखो आराम से, ठीक से देखो. जैसे मैंने आई हैव टोल्ड यू इन द ग्रेविटेशन टॉपिक ऑल्सो, सपोज देर आर थ्री चार्जेस, सपोज यर Q1, कहीं पे भी लिखो, ये Q2, ये Q3, तो ये बन जाएगा R12, ये बन जाएगा R23 और ये बन जाएगा R13. समझ गए? So now how I can write? It's very simple. U will be 1 by 4 pi epsilon naught. I will take it outside. Q1 Q2 upon R12. तो ये और ये combination के लिए मैंने किया बाद में, plus Q2 Q3 upon R23. तो अभी ये combination के लिए मैंने किया, तो ये बन गया, बाद में ये भी बन गया, प्लस Q1 Q3 अपॉन R13. सो दिस हैज बिकम द जनरल, मोस्टली थ्री चार्जेस. इन जनरल आपको लिखना है तो डॉट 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 प्लस एंड सो ऑन, उसके लिए आप लिख सकते हो. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? सो दैट्स वेरी सिंपल, दैट्स नॉट अ बिग टास्क. सो आई विल सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन. Okay, sorry. Okay, so that was about the electrostatic potential and then electrostatic potential energy. One problem I will give you. Okay, means now we will solve one problem. Okay, it's very simple problem. Okay. Problem is that a charge is moved in an electric field. Charge is moved. सब मैं नहीं लिखता हूँ. Charge is moved. Problem number one. Charge is moved in an electric field. Okay. Of a fixed charge distribution. Of a fixed charge distribution from A to B. A charge is moved in an electric field of a fixed charge distribution, okay, from A to B slowly. The work done by the external agent is 100 joule. सब लिखता नहीं मैं, शॉर्ट में लिखता हूँ. वर्क डन इज इक्वल टू 100 जूल. व्हाट इज द चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द चार्ज व्हाइल मूविंग फ्रॉम ए टू बी? व्हाट इज चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी व्हाइल मूविंग फ्रॉम ए टू बी? क्वेश्चन मार्क, तो ये पहला है क्वेश्चन, उसमें सब क्वेश्चन वन है. ओके, व्हाट इज द वर्क डन बाय इलेक्ट्रिक फील्ड
view of the charge distribution as the charge move from A to B. Okay, तो ठीक है, ये पहले सॉल्व कर. ओके ओके, सो वर्क डन कितना दिया है आपको? वर्क डन 100 जूल दिया है. तो आपको मालूम है बाय वर्क एनर्जी थ्योरम इसका सॉल्यूशन भी दिखा, एकदम सिंपल है. जितना प्रॉब्लम बड़ा दिखे उतना उसका सॉल्यूशन सिंपल, मैंने बोला है आपको. बड़ा दिख गया प्रॉब्लम तो समझने का, हमारे सर ने बताया. आज तो सर हैज टोल्ड, हाँ, बिगर इज द प्रॉब्लम स्मार्टर इज योर थिंकिंग एंड वेरी सिंपलर इज योर सॉल्यूशन. ओके ओके, सॉल्यूशन में क्या आएगा? गिवन, गिवन क्या है आपको? W दिया है 100 जूल. ओके, फ्रॉम वर्क एनर्जी थ्योरम क्या लिख सकते हैं आप? वर्क एनर्जी थ्योरम से यू कैन राइट W इज इक्वल टू डेल्टा U, दैट इज चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी. मतलब क्या? सपोज यहाँ पे मेरा इलेक्ट्रिक फील्ड है, वो भी दिखाता हूँ आपको डायग्रामेटिकली. सपोज ये मेरा इलेक्ट्रिक फील्ड है, ऐसा मैंने निकाल दिया इलेक्ट्रिक फील्ड, तो मैं क्या समझ सकता हूँ? आई कैन कंसिडर दैट हियर इज द सोर्स चार्ज और हियर इज नेगेटिव सोर्स चार्ज एनी वे, एंड दैट पार्टिकल इज मूविंग सपोज फ्रॉम ए टू बी. यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है, ये डिस्टेंस है आर, बराबर, और यहां से यहां वो मूव कर रहा है ना. फिक्स चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, कौन सा भी चार्ज मूव कर दिया तो उसके ऊपर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगेगा. सपोज यहां पे मैंने इलेक्ट्रॉन को लिया, तो यहां पे पॉजिटिव है नेगेटिव है, दिस विल रिपेल एंड दिस विल अट्रैक्ट, तो इलेक्ट्रॉन को उसके ऊपर फोर्स लगेगा, उसको मूव करना पड़ेगा. अगर मैंने प्रोटॉन लिया तो ये उसको अट्रैक्ट करेगा, ये रिपेल करेगा, तो उसके ऊपर ऐसा इस तरफ का फोर्स लगेगा. इट मीन्स दैट In any case, force will act on the particle or the charge, not particle. So, work will be done, and that work will be done according to work energy theorem. Work done will be equal to change in potential energy. So, W can be written as U1 minus U2. W can be written as U2 minus U1. Na? A to B move kiya na? Matlab pehle U2 karna padega. U2 minus U1. Sorry. U2 minus U1. तो अभी इस केस में UB minus UA. So change in potential energy. Okay. और इसमें दिया है slowly. ये भी दिया है. Slowly मतलब क्या? जितना applied force है उतना ही आप मतलब जिसके उसके ऊपर जितना force है उतना force आप लगाओगे. Therefore I can write change in potential energy will be 100 जूल. द सेम विल बी द चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी, और एक्सटर्नल फोर्स जो मैंने अप्लाई किया दैट विल बी माइनस ऑफ अप्लाइड फोर्स. तो अप्लाइड फोर्स अभी दिया नहीं है, ये आपको समझने के लिए. सो दिस इज द वे इन विच वी कैन सॉल्व द सिंपल सिंपल प्रॉब्लम्स बेस्ड ऑन द इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी. अभी हम क्या करते हैं, आपके लिए एक होमवर्क देते हैं. सो आई सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन आफ्टरवर्ड्स बाय पॉजिंग द वीडियो. ओके, सो अभी हम लेते हैं एक होमवर्क दैट यू हैव टू डू इट नाइसली. और ये टॉपिक एकदम इजी है एक्चुअली, थोड़ा सा आपने एफर्ट्स लगाया. वंस यू डू दैट एफर्ट मोस्टली यू कैन डू दैट. ओके, राइट डाउन होमवर्क. 3 चार्ज पार्टिकल्स move along the path in uniform electric field. Homework 1. 3 charged particles. 3 charged particles move along the path in uniform electric field. Move along the path as shown in uniform electric field. Okay,
यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में मूव कर रहे हैं। बाद में क्या पूछ रहे वो, स्टेट इन ईच ऑफ द थ्री केसेस वेदर द पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज और डिक्रीज। स्टेट इन ईच ऑफ थ्री केसेस वेदर द पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीजेस और डिक्रीजेस। सो दिस केस में पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा। डायग्राम भी दिया है, डायग्राम भी बनाते हैं एक मिनट के लिए। डायग्राम केस वन दिया है आपका, इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा दिया है, हाँ इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसा है। डायग्राम ठीक से बनाओ बेटा, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। तो पहला चार्ज दिया आपको, तो कैसे भाग रहा है, माइनस चार्ज है, माइनस है निगेटिव, उसको बोला है ए एंड इट इज मूविंग इन दिस डायरेक्शन। ओके, बी है वो प्लस दिया है, इट इज ऑल्सो मूविंग इन दिस डायरेक्शन। और सी, सी भी प्लस है लेकिन इट इज मूविंग इन दिस डायरेक्शन। ओके, सो दिस इज द एक्सरसाइज यू हैव टू डू, दैट इज जस्ट द होमवर्क। ओके ओके, प्रॉब्लम होमवर्क नंबर टू और भी एक देता हूँ आपको, क्योंकि एक से काम नहीं चलेगा। ओके, ये एक बन गया। ओके, होमवर्क टू, होमवर्क टू है, थ्री चार्जेस आर प्लेस्ड अलोंग एक्स एक्सिस, थ्री चार्जेस आर प्लेस्ड अलोंग एक्स एक्सिस। ओके, एट एक्स इज इक्वल टू माइनस ए, एक्स इज इक्वल टू जीरो एंड एक्स इज इक्वल टू ए, एट एक्स इज इक्वल टू माइनस ए, एक्स इज इक्वल टू जीरो एंड एक्स इज इक्वल टू ए, ऐसे थ्री पॉइंट पे उनको प्लेस कर दिया है। तो क्या पूछ रहे हैं देखो, वो पूछ रहे हैं बेटा कैलकुलेट द पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द सिस्टम, कैलकुलेट कैलकुलेट द पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द सिस्टम, कैलकुलेट द पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द सिस्टम। कैसे दिखा है, माइनस ए जीरो एंड ए, क्यू यहाँ पे भी क्यू है, यहाँ पे भी क्यू है। तो यहाँ पे एक्स कितना दिया है, यहाँ पे आपको एक्स दिया है माइनस ए, यहाँ पे दिया है जीरो और यहाँ पे दिया है ए, और आपको उसका पोटेंशियल एनर्जी सिस्टम का निकालना है। आर गेटिंग माय पॉइंट, ठीक। नाउ व्हाट वी विल डू इन दिस, सी प्रॉपरली। तो यहाँ पे फर्स्ट केस, फर्स्ट आई विल सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन, आई विल गो समवेयर असाइड। ओके, हैव यू नोटेड, नाउ वी विल गो फॉर कैलकुलेटिंग द पोटेंशियल एनर्जी इन दिस केस। ओके, सो फर्स्ट में आपको मैं पूरा नहीं दिखा रहा हूँ, आपको करना है। तो यहाँ पे मैं हिंट देता हूँ। ओके, यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको हिंट देता हूँ, क्या है, आपको क्या बताया मैंने, जैसे आपको ये इलेक्ट्रिक फील्ड दिया है, वंस इट इज गिवन, फर्स्ट यू हैव टू कंसीडर वेयर द एरो इज पॉइंटिंग, दैट विल बी निगेटिव, एंड फ्रॉम वेयर द एरो इज कमिंग दैट विल बी पॉजिटिव, फ्रॉम वेयर द एरो इज कमिंग दैट विल बी पॉजिटिव, एंड वेयर द एरो इज गोइंग दैट विल बी निगेटिव। नाउ इट डिपेंड्स ऑन यूर चार्ज वेदर इट इज पॉजिटिव और निगेटिव। सपोज मैंने पॉजिटिव चार्ज यहाँ पे मूव किया और सपोज निगेटिव चार्ज मूव किया, तो पॉजिटिव को पॉजिटिव रिपेल करेगा, निगेटिव अट्रैक्ट करेगा। सो इन जनरल इट विल बी एक्टेड अपॉन बाय नेट नेट फोर्स टूवर्ड्स लेफ्ट। इसके लिए ये रिपेल करेगा या अट्रैक्ट करेगा नेट फोर्स टूवर्ड्स, सॉरी नेट फोर्स यहाँ पे राइट को, यहाँ पे लेफ्ट को। Now, whenever we are moving in such a way that the applied force is opposite, so work will be done in the
मतलब निगेटिव वर्क डन, मतलब क्या बोल रहे हैं इसको, पॉजिटिव निगेटिव का वो कर सकते. तो इन दैट वे यू हैव टू फाइंड वेदर हियर पोटेंशियल एनर्जी विल बी निगेटिव और पॉजिटिव हियर एंड हियर. सो निगेटिव पोटेंशियल एनर्जी, पॉजिटिव पोटेंशियल एनर्जी. पोटेंशियल एनर्जी मीन्स वर्क डन. तो आपको फाइंड करना पड़ेगा, वर्क डन अगर पॉजिटिव है तो पोटेंशियल एनर्जी निगेटिव होगी, वर्क डन अगर निगेटिव है तो पोटेंशियल एनर्जी पॉजिटिव रहेगी. दिस थिंग यू हैव टू कीप इन माइंड. द सेम वे नाउ हियर, हियर यू हैव टू यूज द फॉर्मूला व्हिच u इज इक्वल टू 1 बाय 4 पाई एप्सिलॉन नॉट. अभी आपको बताया था q1 q2 अपॉन r12 प्लस q2 q3 अपॉन r23 प्लस q1 q3 अपॉन r13. लाइक दिस फॉर्मूला यू हैव टू अप्लाई एंड देन बाय अप्लाइंग द केसेस यू विल गेट. ओके, तो यहाँ पे क्या करने का, घबराओ मत, ये माइनस नो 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 देयर इज नो प्रॉब्लम. ये माइनस ए दिया, ये जीरो दिया है, मतलब इसके बीच में डिस्टेंस है a. डिस्टेंस बोला, डिस्टेंस. ओके, तो उसका मैग्नीट्यूड होगा a. ये जीरो है, ये a है, तो इन लोगों के बीच में भी डिस्टेंस रहेगा a. तो आप ले सकते हो r12, इसको 1 बोलो 2 बोलो 3 बोलो, r12 बन जाएगा a, r23 बन जाएगा a, लेकिन r13 बन जाएगा 2a. So if you will use this in your problem, then of course you will be able to do that, correct? You will be able to do the calculation, there is no problem. Okay, got it. So I think this will be very easy for you, there is no problem. Okay, so I'll suggest you to note it down if you have not noted yet, and you have to solve that. Okay, so just do it. Chalo, now we'll go further. Okay, now we have studied what is electrostatic potential, we have also studied what is electrostatic potential energy, we have nicely understood how the work is done in the external electric field of a given source charge. Okay, so this is the concept. So conceptually kya yaad mein rakhna padega, कौन सा भी चार्ज अगर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड में मूव करना है तो आपको जो उसके ऊपर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है उसके अगेंस्ट वर्क करना ही पड़ेगा. एंड वंस यू डू द वर्क यू कैन अंडरस्टैंड अबाउट द पोटेंशियल. तो आप तो समझ सकते हो, तो पोटेंशियल का डेफिनेशन जो हमने किया है इट इज इनवर्स प्रोपोर्शनल टू द डिस्टेंस. तो अगर मैंने ये सोर्स चार्ज लिया, as we will go as we'll move away and away the potential will go on decreasing. So potential at point a1 will be less than, also will be greater than potential at point 2, will be greater than potential at point 3, 4. So as we move away from Q, what will happen? Value of electrostatic potential will go on decreasing. ये पहला. और उसका उल्टा, as we move towards Q, then ये आपको याद में रखना पड़ेगा. लिख के क्यों दे रहा हूँ, कभी कभी क्या होता है सर पढ़ाते हैं लेकिन आप वो लिखते नहीं हो, क्यों नहीं तो अपने दिमाग में उसको फिट नहीं करते, इसलिए लिख के दे रहा हूँ. देन वैल्यू ऑफ, और हम ऐसा हमारी बैच है, अपना सिलेबस एकदम दौड़ रहा है आगे, नो प्रॉब्लम. तो हमें ज़्यादा फास्ट जाने का जरूरत नहीं, सब चीज़ें आपको बता के जा सकता हूँ, क्योंकि अपना तो आगे है, नो प्रॉब्लम, सिलेबस का नो प्रॉब्लम. हाँ, तो इसलिए हम छोटी छोटी बातें आपको बता दे जाते हैं ना. एज वी मूव टूवर्ड्स क्यू देन वैल्यू ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल विल गो ऑन इंक्रीजिंग. तो अगर ऐसे आए तो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल बढ़ता जाएगा, ऐसे जाएंगे तो वो घटता जाएगा, किसी भी चार्ज के लिए, ऐसा कुछ नहीं है वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव सोर्स चार्ज हो. सो दिस इज द
important term. Okay, of course I will suggest you to note this down, pause the video and note it down, there is no problem. So this is very good scenario where we can judge and generalize the terms regarding to electrostatic potential. तो अभी आपको आप बोलोगे सर इसके बाद क्या आएगा, ये कैसे आएगा, वो कैसे, बहुत सारी चीज़ें हैं. तो यहाँ पे बहुत सारे प्रैक्टिस प्रॉब्लम भी आपके लिए, ऐसा कुछ नहीं है. ओके, तो वो प्रैक्टिस प्रॉब्लम समझ के आप उसको सॉल्व कर सकते हो. बराबर. ओके, सो व्हाट वी विल डू नाउ, एक और एक प्रॉब्लम आपको देते हैं. आज तो प्रॉब्लम सॉल्व करना पड़ेगा क्योंकि पोटेंशियल हमने कंप्लीट किया है. देन इट्स माय मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी टू टेक वन मोर प्रॉब्लम. वी विल हैव वन सिंपल प्रॉब्लम. ओके, सो प्रॉब्लम नंबर 3 मिलेगा आपने को. हाँ, होमवर्क बीच में दिया ना, ठीक है, अभी उसको कंटिन्यू करते हैं. प्रॉब्लम नंबर वो 3 हो गया, 2 होमवर्क के लिए, चौथा भी प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं. प्रॉब्लम 4, इसको HW नहीं लिखता, प्रॉब्लम नंबर 4 क्या दिया है, एक स्क्वायर दिया है और उसके एंड को प्लस क्यू चार्ज दिया है. ओके, ठीक है, मैं पहले डायग्राम बना के दिखाता हूँ आपको. ऐसे एक स्क्वायर दिया है, ओके, यहाँ पे क्यू है, यहाँ पे Q है, यहाँ पे Q है, यहाँ पे भी Q है एंड सेंटर इज O. ओके, वर्क डन बाय एक्सटर्नल एजेंट इन कैरिंग इलेक्ट्रॉन फ्रॉम O टू O डैश. वर्क डन बाय एक्सटर्नल एजेंट और यहाँ इसका साइड दिया है A. फाइन, वर्क डन बाय एक्सटर्नल एजेंट, वर्क डन बाय एक्सटर्नल एजेंट क्या दिया है, इन कैरिंग इलेक्ट्रॉन फ्रॉम O टू O डैश, इन कैरिंग इलेक्ट्रॉन दिया है आपको, वो याद रखना पड़ेगा, इलेक्ट्रॉन फ्रॉम O टू O डैश, ये फाइंड करने के लिए बोला. ये अभी हम थोड़ा सा इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे. ओके, तो अभी हम देखेंगे क्या होता है. सो बेटा, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू कीप इन माइंड, वर्क डन इज ऑलवेज स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ एनर्जी, है ना. तो आपका जो वर्क डन है ये लिख सकते हैं चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी. तो वर्क डन कैसे मिल जाएगा, पोटेंशियल एनर्जी एट O डैश माइनस पोटेंशियल एनर्जी एट O, मतलब U एट O डैश माइनस U एट O. इफ यू बी एबल टू फाइंड आउट U एट O डैश एंड U एट O, योर वर्क विल बी डन. वर्क मीन्स योर योर वर्क ऑफ कैलकुलेशन विल बी ओवर. ओके, सो केस वन, केस वन मतलब पहले एट O, O पे पोटेंशियल एनर्जी कितना लगे. ओके, तो O पे मैंने क्या रखा है, इलेक्ट्रॉन रखा है, मतलब ये माइनस आएगा, करेक्ट. देखो अभी U 1/4πε0, इसको 1 बोलते, 2, 3, 4, 5, अभी डिस्टेंस कितना बनेगा, तो डिस्टेंस आपको मालूम है. तो ये जो एक छोटा वाला डिस्टेंस बनेगा हर एक का, ये वाला, इसका साइड बनेगा, इसका हाफ करेंगे तो ये बनेगा a/2, बराबर, और ये बन जाएगा आपका 45 45 90, बराबर. तो ये अगर ये a/2 बन गया, समझ गया ना, तो ये आपको मैं ज्योमेट्रिकली दिखाता हूँ, बाद इसको नोट डाउन करो, बाद में भूल सकते हो आप, नो प्रॉब्लम. तो ऐसे इसको दिखाया एंड दिस इज दिस वन, तो ये ए बन गया, तो ये ए बन गया, तो ये कितना बन गया, √2a, तो उसका हाफ, तो ये कितना बन जाएगा, a/√2 बन जाएगा, तो ये डिस्टेंस बन जाएगा a/√2. और
अगर मैं इसको अगर मेरे को लेना है तो यहाँ से कितना बन जाएगा, अभी यहाँ से निकालने के लिए आपको थोड़ा सा काम करना पड़ेगा। सो आई विल सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन और इसका पूरा डिटेल मैं आपको बता देता हूँ। एक्चुअली इट इज़ अ ज्योमेट्री, तो दो डिस्टेंस हम निकालेंगे। तो यहाँ पे अभी सब जो है R12, R13, R14, R15, समझ गए, तो आप निकाल सकते हो बराबर। तो उसका पोटेंशियल एनर्जी आप निकाल सकते हो, ओके। तो ये करने का ज़रूरत नहीं है, आप उसको कर सकते हो, ओके। देखो पोटेंशियल एनर्जी एट ओ बराबर, तो 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, सो 1/4 pi epsilon naught Q1 Q2 upon R12, Q1 Q3 upon R13, Q1 Q4 upon R14, Q1 Q5 upon R15। इसको किया तो इसका टोटल पोटेंशियल एनर्जी बन जाएगा। अभी केस टू में ये डिस्टेंस बन जाएगा आपका A/2, ये भी डिस्टेंस बन जाएगा A/2, लेकिन ये डिस्टेंस कितना बनेगा ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा और ये डिस्टेंस कितना पड़ेगा ये आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे दिस ट्रायंगल विल बी A/2 बराबर, तो A² + A² / 4, सो 5A² / 4 मतलब √5A/2, ये इसका वैल्यू मिलेगा √5A/2 इसका वैल्यू मिलेगा। तो ये डिस्टेंस कितना मिलेगा √5A/2। वैसे ही करना है आपको। अब इसको 1 मानो, 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5, सो 1/4 pi epsilon naught (Q1 Q2) हर टाइम आपको ई लेना पड़ेगा, ई क्यू ऐसे लेना पड़ेगा। सो आई होप यू विल बी राइटिंग दैट, इसका ऑप्शन मैं आपको दे के रखता हूँ एंड आई विल एक्सपेक्ट दैट यू विल सॉल्व द प्रॉब्लम एंड गिव मी द आंसर। तो ऑप्शन नंबर 1 क्या दिया है, -4EKQ/A (√5 - 2√2). ऑप्शन नंबर 2, 4EKQ/A (√5 - 2√2). नंबर 3, 4EKQ/A (√5 + 2√2). और नंबर 4, -4EKQ/A (√5 + 2√2). These are the 4 options. I will suggest you to note them down so that you'll be able to understand. आपको तो मैंने दिखा है क्या करने का, कैसे करने का, that's not a big task. So आप उसको कर सकते हो, है ना? तो इसको करो आप and I will be expecting the answer from you. So I'll suggest you to note this down. ठीक है, the same way you can calculate the potential energy for different charge configuration. So that is not a big difficult task, okay? It's very simple, okay? अभी इसके बाद दो चीज़ें very important है, हाँ, there are two important things. One thing is potential of a dipole, okay? Potential of a dipole, of course, axial, equatorial and at any point, okay? So that also it's very important, okay? So need not to be worried about that. I will find somewhere any point comes, then you may go for, okay? So I will check any other problem to give you. सो दो तीन प्रॉब्लम और सॉल्व करते, मेरे पास थोड़ा समय है, आज जेरोक्स लेके आया हूँ, सो दैट वी विल सॉल्व मोर एंड मोर प्रॉब्लम्स, क्योंकि बच्चों का रिक्वेस्ट मैंने ऑर्डर ही है सर, प्रॉब्लम नहीं लेते हैं, प्रॉब्लम लेना चाहिए सर ने, मतलब सिखाया नहीं तो चलेगा प्रॉब्लम, ठीक है ठीक है, जैसा आपका है उसके हिसाब से हम करेंगे, ऐसा कुछ नहीं, ओके। अभी इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल के ऊपर थोड़ा सा मैं दो तीन प्रॉब्लम लेके आया हूँ, वी विल ट्राई टू सॉल्व दैट, ओके।
लिख दो इसको, अ चार्ज ऑफ 10 कूलम इज मूव्ड इन इलेक्ट्रिक फील्ड, प्रॉब्लम नंबर 5. अ चार्ज ऑफ 10 कूलम इज मूव्ड इन एन इलेक्ट्रिक फील्ड ऑफ इन एन इलेक्ट्रिक फील्ड ऑफ a fixed charge distribution from A to another point B slowly, from point A to another point B slowly. Okay. The work done by external agent is 100 joule. Work done by, पहले सिखा है वैसे ही है problem. Work done by external agent is 100 joule. Okay. What is the potential difference VA minus VB? What is the कुछ नहीं, जैसे आपने पोटेंशियल एनर्जी का निकाला, द सेम वे ऑन द सेम नोट यू विल डू दैट. हाँ, सो देर इज नो बिग प्रॉब्लम, द सेम वे यू कैन डू इट. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल सॉल्यूशन में क्या आएगा, सॉल्यूशन में पहला इसका फॉर्मूला निकालते हैं. हाँ बेटा, तो पहले गिवन, गिवन क्या है, W गिवन है 100 जूल, Q दिया है 10 कूलम, क्यू दिया है 10 कूलम. तो पहले डेफिनेशन ऑफ वी कितना आता है, डब्ल्यू अपॉन क्यू. वर्क डन क्या आएगा, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी अपॉन क्यू. तो अभी चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी कैसे निकालेंगे बेटा, तो सिंपल है, वेरी सिंपल, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी निकालेंगे. सो वी आएगा डेल्टा यू अपॉन क्यू. तो डेल्टा यू कितना आएगा, 100 जूल अपॉन 10 कूलम, तो ये बन जाएगा 10 जूल पर कूलम. सो आई थिंक आपका आंसर आएगा 10 वोल्ट्स. ओनली पॉजिटिव और निगेटिव, तो अगर इफ दिस इज पॉजिटिव देन दिस विल बी निगेटिव, सो एवरीवेयर दिस विल बी माइनस एंड दिस विल बी वोल्ट, वी विल बी माइनस 10 जूल पर कूलम, बिकॉज इट इज गिवन इज प्लस, यहाँ पे दिया है प्लस दिया है, तो वो आएगा बेटा माइनस. तो बेटा आई विल सजेस्ट यू टू नोट दिस डाउन, हो गया ठीक. ओके, वन मोर यू राइट डाउन दैट यू डू एज अ होमवर्क. शैल वी स्टार्ट, आपने इसको लिखा होगा, इसके आगे और एक होमवर्क देते हैं आपको, एकदम सिंपल है, ज़्यादा कुछ करने का इसमें ये नहीं है, किसी को समझा नहीं है, देन यू मे आस्क मी द सेम एट द टाइम ऑफ डाउट सेशन. तो अपना डाउट सेशन भी हो जाएगा. होमवर्क, होमवर्क लिख लो, होमवर्क इन अ रीजन ऑफ यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड, इन अ रीजन ऑफ यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रॉन ट्रेवल्स फ्रॉम ए टू बी, इलेक्ट्रॉन ट्रेवल्स फ्रॉम ए टू बी, और क्या दिया उन्होंने, इट स्लोज फ्रॉम, इट स्लोज फ्रॉम यू ए इक्वल टू 6.1 इंटू 10 रेस टू 6 मीटर पर सेकंड
टू यू बी 4.5 इंटू 10^6 मीटर पर सेकेंड, उसका वेलोसिटी दिया, स्पीड दिया है. व्हाट इज द पोटेंशियल चेंज डेल्टा वी वी बी माइनस वी ए इन वोल्ट. व्हाट इज द पोटेंशियल चेंज डेल्टा वी इक्वल्स वी बी माइनस वी ए इन वोल्ट्स. आपका ऑप्शन है 18 - 18 48 - 48 18 - 18 48 - 48. आपको इन ऑप्शन में से चूज करना है. तो ऑफ कोर्स उसके अंदर क्या आ रहा है बेटा, रिटार्डेशन आ रहा है, निगेटिव एक्सेलरेशन, बराबर ना. तो आपको वो पता करना पड़ेगा. सो दिस इज़ फॉर यू, इसके ऊपर थोड़ा विचार करो. जस्ट थिंक इट, थिंक ओवर इट, हाउ टू डू, हाउ टू डील विद दैट. ऑफ कोर्स यू विल बी एबल टू डू दैट. सो आई थिंक इट्स इनफ फॉर टुडे. अगेन इन द डाउट सेशन वी विल गेट सम आइडिया अबाउट सम मोर प्रॉब्लम्स. नेक्स्ट लेक्चर वी विल गो फॉर पोटेंशियल एनर्जी ऑफ द डाइपोल, डाइपोल का भी सीख लेंगे. तो तब तक आपको थोड़ा सा सबर करना पड़ेगा, थोड़ा सा देखना पड़ेगा ये इसको आज के लिए. सो टुडे वी विल स्टॉप हियर. टुमारो अगेन वी विल मीट इन द सेम कंसेप्ट. टिल दैट स्टे होम, स्टे सेफ एंड स्टे ट्यून विथ फिजिक्स. थैंक यू, थैंक्स अ लॉट, वेरी मच, हैप्पी लर्निंग. Bye-bye.